जय हिंद। स्वागत है आप सभी का। देखिए, जो आपकी CISF HCM 2019 की भर्ती है उसको लेकर एक ज़बरदस्त अपडेट है कि यहाँ पर जो आपका CBT एग्ज़ाम का रिजल्ट है वो ऑफिशियली आपका CISF की तरफ से आउट हो चुका है। रिजल्ट को चेक करने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा। जैसे ही वहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो ये जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो आपके सामने ओपन हो जाएगी। यहाँ पर आपको अपना नाम फिल करना है, फादर नेम, डेट ऑफ बर्थ, जेंडर और फिर ये जो टेक्स्ट कोड है ये फिल करने के बाद यहाँ पर जो है आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। देन आपकी जो प्रोफाइल है वो ओपन हो जाएगी और उसी प्रोफाइल में जो आपका रिजल्ट है वो भी आप चेक कर पाएंगे कि आप क्वालिफाइड हैं या फिर नहीं। अब यहाँ पर हम चर्चा करते हैं कि इस एग्जाम में जो कट ऑफ आपकी बनी है एंड जो आपकी नेक्स्ट प्रोसेस है वो क्या रहेगी। अब यहाँ पर हम बात करते हैं कट ऑफ के बारे में। तो देखिएगा, जो आपके जर्नल की मेल की कट ऑफ बनी है वह आपकी 79, इसके अलावा फीमेल की 76 और यहाँ पर जो डिपार्टमेंटल कैंडिडेट हैं इनकी बनी है 51-51। अब यहाँ पर हर कैटेगरी में कितने बच्चे क्वालिफाई हुए हैं उसका डाटा भी दिया गया है। जैसे कि यहाँ पर जो मेल कैंडिडेट हैं जनरल कैटेगरी में वो पास किए गए हैं 2045, फीमेल टोटल 257 और डिपार्टमेंटल हैं 410। अब यहाँ पर जो टोटल बच्चे हैं इनके मुकाबले कितनी वैकेंसी हैं, इनके अकॉर्डिंग कितना कंपटीशन रहने वाला है वो भी आपको बताने वाले हैं। ओबीसी की जो कट ऑफ है वो भी जनरल की तरह लगभग सेम है, यहाँ पर आपकी 79 पॉइंट कुछ, फीमेल की भी लगभग सेम है 76 और यहाँ पर डिपार्टमेंटल की बनी है ओबीसी की 46। और यहाँ पर कितने बच्चे पास हुए हैं वो भी आप देख पाएंगे ओबीसी कैटेगरी में। देन एससी यहाँ पर जो कैटेगरी है इसकी कट ऑफ बनी है 76, फीमेल की 72 और यहाँ पर डिपार्टमेंटल की 40। यहाँ पर कितने बच्चे पास हुए हैं एससी कैटेगरी में वो डाटा आप चेक कर पाएंगे। वहीं यहाँ पर बात करें एसटी कैटेगरी की तो एसटी की जो कट ऑफ है वो 71 मेल की, 65 फीमेल की, डिपार्टमेंटल की 33। इसमें जो बच्चे हैं पास होने वाले उनका नंबर यहाँ पर आप नीचे देख पाएंगे। और फिर जो एक्स सर्विसमैन हैं उनकी कट ऑफ मात्र आपकी 36 बनी है, जो कि टोटल संख्या पास की 54 रखी गई है। अब चलिएगा, जो टोटल वैकेंसी हैं एक बार वो भी आपको दिखा देते हैं जिससे कि आपको अंदाज़ा हो जाए कि जो आपकी कैटेगरी है मेल, फीमेल या फिर एक्स सर्विसमैन, यहाँ पर डिपार्टमेंटल जो भी कैटेगरी है उसमें कितने वैकेंसी हैं, कितने बच्चे कंपटीशन में रहने वाले हैं। तो यहाँ पर देखिएगा, ये जो आपकी टोटल वैकेंसी हैं वो आपकी CISF HCM 2019 की भर्ती में रहने वाली हैं। जहाँ पर मेल की जो यूआर की टोटल वैकेंसी हैं 167, ओबीसी के टोटल 88, एससी की 49, देन एसटी की 24। तो टोटल वैकेंसी मेल की बनती हैं 328। वहीं फीमेल की जो टोटल वैकेंसी हैं वो 37 वैकेंसी हैं, जिसमें यूआर की 21, ओबीसी के 9, एससी के 5 और एसटी की 2 वैकेंसी हैं। वहीं जो डिपार्टमेंटल कैंडिडेट हैं इनके टोटल 64 वैकेंसी हैं, जिसमें यूआर की 34, ओबीसी की 17, एससी की 9 और एसटी की 4 वैकेंसी हैं। तो टोटल मेल, फीमेल और डिपार्टमेंटल को मिलाकर 429 जो टोटल वैकेंसी हैं वो आपकी रहने वाली हैं। तो आपकी कैटेगरी क्या है, मेल, फीमेल, ये जो आपकी टोटल वैकेंसी है इनके कंपैरिजन में कितने बच्चे आपकी कैटेगरी में पास हुए हैं वो अब आप देख सकते हैं। तो ये है आपकी नई अपडेट। अब जो आपके नेक्स्ट प्रोसेस है वो रहेगी आपका टाइपिंग टेस्ट। जो टाइपिंग टेस्ट रहेगा तो वो यहाँ पर आपको बता देते हैं कि जो आपकी इंग्लिश में टाइपिंग स्पीड है वो आपकी 35 WPM यानी कि 35 वर्ड पर मिनट होनी चाहिए। अगर हिंदी में आप टाइपिंग टेस्ट देते हैं तो जो आपकी मिनिमम कम से कम स्पीड है वो 30 वर्ड पर मिनट होनी चाहिए। और जो टाइम आपको मिलने वाला है वो टोटल आपको 10 मिनट का दिया जाएगा। ओके जी, तो ये आपके टाइपिंग टेस्ट की कंप्लीट जानकारी है वो यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं। तो कंप्यूटर पर टाइपिंग टेस्ट आपका होने वाला है। जो टाइपिंग टेस्ट है इसमें अब ज़्यादा टाइम आपको नहीं मिलने वाला है। आप ये मान के चलिए कि जो आपका आने वाला दिसंबर 2023 है इसमें लगभग पूरे चांस हैं कि आपका जो टाइपिंग टेस्ट है वो कंप्लीट करवा लिया जाए। बाकी जो भी अपडेट होगी वो आपको टाइम से बताते रहेंगे।
आगे के अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। जुड़े रहिएगा। जय।